तो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में दोस्तों बहुत ही कमाल की सेटिंग आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों जैसे हम स्नैपचैट पर कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी आवाज़ नहीं आती है, ठीक है जी। तो दोस्तों आज जब भी हम कोई यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, मतलब रील बनाते हैं, तो हमारी आवाज़ में रील नहीं बनती है, ठीक है जी, मतलब आवाज़ नहीं आती है। तो वो सेटिंग दोस्तों कैसे करते हैं मैं इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। बस आपको वीडियो पूरी ध्यान से देखना है, तभी आपको समझ आएगा। पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आवाज़ क्यों नहीं आती है, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों हम वीडियो रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाता हूँ आवाज़ आता है कि नहीं आता है, ठीक है जी। तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो जैसे मैंने ये वीडियो रिकॉर्डिंग कर ली, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों देखो ये आवाज़ हमारी आ रही है, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों देखो मैंने जब वीडियो रिकॉर्डिंग किया तो हमारे फ़ोन में आवाज़ आ रही है, ठीक है जी। लेकिन आप जब रिकॉर्डिंग करते होंगे तो आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आती होगी, ठीक है जी। तो आपके फ़ोन में दोस्तों आवाज़ कैसे आएगी वो सेटिंग आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है जी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, फ़ोन को ओपन कर लेना है और दोस्तों स्नैपचैट में आ जाना है, ठीक है जी। तो दोस्तों आपको क्या करना है, स्नैपचैट पे लॉन्ग प्रेस करके ऐसे रखना है, ठीक है जी। उंगल दबा के रखना है। तो उसके बाद में दोस्तों ये वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है ऐसे सेटिंग वाला, ठीक है जी। तो उसके बाद में दोस्तों आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है परमिशन, ठीक है जी। तो आपको परमिशन पे क्लिक कर लेना है ऐसे। जब क्लिक कर लोगे तो आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है अलाउड, ठीक है जी। तो अलाउड पर दोस्तों हमने कैमरा को एक्सेस दे रखा है और कनेक्ट को दे रखा है और लोकेशन को, ठीक है जी। नोटिफिकेशन को और फ़ोन को और दोस्तों फ़ोटो एंड वीडियो को, ठीक है जी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है माइक्रोफोन, ठीक है जी। तो आपको क्या करना है, माइक्रोफोन पे क्लिक कर लेना है ऐसे। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या करना है, इसको अलाउ कर लेना है। तो ऊपर वाले से इसको ऐसे कर लेना है और अलाउ कर लेना है, ठीक है जी। जब अलाउ कर लोगे तो आप जब वीडियो रिकॉर्डिंग करोगे तो आपकी आवाज़ आ जाएगी, ठीक है जी। आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। तो उसके बाद में दोस्तों क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आप स्नैपचैट में आ जाना है, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों आप जब भी कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करोगे तो आपकी आवाज़ आएगी, ठीक है जी। तो हम दोस्तों रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। हमारी वीडियो आपको कैसी लग रही है, ठीक है जी, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। हमारी वीडियो आपको कैसी लग रही है, ठीक है जी, कमेंट करके ज़रूर बताना। ठीक है जी, आप भी अपने मोबाइल में ऐसे ही सेटिंग कर सकते हो, ठीक है जी। दोस्तों वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो एक प्यारा सा लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट करके बताना आप वीडियो कहाँ से देख रहे हो, ठीक है जी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।